अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूँ राना तैमूर और आप देख रहे हैं मेरा चैनल ग्रीन नेचर लवर। उम्मीद करता हूँ कि आप सब दोस्त खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। तो आज का जो मेरा टॉपिक है वो ये ग्रीन फूड है। जैसे आपने थंबनेल में भी देख लिया होगा, लूसन। तो मैं अपने बर्ड्स को आज ये देने लगा था। मैंने सोचा कि आप लोगों के साथ भी शेयर करता हूँ कि कितना खुश होते हैं बर्ड्स ग्रीन फूड लेके। तो अभी आप देख सकते हैं कि जाली के साथ आके आस्ता आस्ता करीब वो आना शुरू हो गए हैं। बाकी यार, जो ग्रीन फूड है वो भी उतना ही ज़रूरी है, बल्कि अच्छी डाइट का वो भी हिस्सा है। जैसे आप उनको अच्छा दाना देते हैं, मेडिसिन देते हैं, विटामिन वगैरह देते हैं, तो ये भी उसके बीच में ही आ जाता है। इसके भी काफ़ी फ़ायदे हैं, इसके ऊपर इंशाल्लाह डीपली कभी वीडियो बनाएंगे। तो कोशिश करनी चाहिए जब आप एक बर्ड रखते हैं तो बिज़नेस से हट के पहले अपना शौक़ पूरा करें, उसको हर चीज़ वो दें जो वो आज़ाद माहौल में लेता है। केज में सिर्फ आपने बाजरा और पानी नहीं दे देना होता, बाकी भी काफ़ी चीज़ें होती हैं। क्योंकि बिज़नेस तो एक बात की बात आ गई ना, बिज़नेस भी आप इनसे कर सकते हैं, लेकिन उससे पहले उनकी जो ज़रूरियत है वो तो पूरा करें। तो चले शुरू करते हैं। पहले इनको ये जैसे जैसे मैं ढालता हूँ साथ साथ मैं आपको दिखाता हूँ तो इनका क्या बर्ड्स का रद्द-ए-अमल होता है, खुश होते हैं, क्या करते हैं। बाकी बर्ड्स बड़े खुशी से ही खाते हैं, वो मैं आपको पहले बता देता हूँ। तो चलें शुरू करते हैं। ये तकरीबन जो एक एक डाली है, एक एक समझ लें कि उसकी डाली कह लें या एक पूरा वो उसका तिनका है या जो भी कह लें, ये मैं एक एक केज में डालूँगा। तो फिर आगे से मैं आपको इनका ये दिखाता हूँ। ये देखो अभी मैंने डाला है, तो फ़ौरन से पहले वो इसके ऊपर कितना खुशी से वो उसको खा रहा है। इसी तरह ये मैं सारे केजेस में डालता हूँ। तो अगर मैंने 1 बाय 1 दिखाया तो वीडियो काफ़ी लेंथी हो जाएगी, तो मैं सारे केजेस में एक दफ़ा डाल के फिर मैं आगे आपको बर्ड्स दिखाता हूँ। जी तो फ्रेंड्स, अभी आप देख सकते हैं कि मैंने ये जो 12 पोर्शन का मेरा पहला केज है इसमें मैंने डाल दिया है। तो तकरीबन सब के सब जो हैं इस वक्त टूटे हुए हैं ग्रीन फूड के ऊपर। ये देखें, फिर ये पेयर है, इसी तरह ये पेयर है, फिर उसके बाद सब के सब बर्ड जो हैं इस वक्त ग्रीन फूड खाने में मसरूफ़ हैं। इसके जो फ़ायदे हैं इंशाल्लाह उसके ऊपर डीपली कभी वीडियो बनाऊंगा नेक्स्ट। फ़िलहाल तो जस्ट मैं ये दिखा रहा हूँ। और यहाँ पर ये मेरे कुछ पट्टे वगैरह हैं, एक्स्ट्रा पीसेस जो हैं। ये भी खाने में मसरूफ़ हैं। तो अब इन केजेस में डालना है, ये केज हैं, फिर ये केज है, इनमें डालना है। तो इनको भी मैं एक दफ़ा इनके केजेस में भी डाल के फिर इनकी भी आपको रिज़ल्ट दिखाता हूँ कि मैंने इस केज में भी दे दिया है। और बर्ड्स भी आप देख सकते हैं मेरे माशाल्लाह कितने हेल्दी और एक्टिव हैं और मज़े के साथ खा रहे हैं वो। उसके बाद हो गया, ये सब माशाल्लाह माशाल्लाह इसी तरह खा रहे हैं। अब ये मैंने एग्जीबिशन को देना है और फिंचेस को देना है। ये भी देख सकते हैं पेयर कैसे करीब करीब आ रहा है। इसको भी मैं ये पूरी जो ये भी मैंने डाला है और ये देखो कैसे फ्लाई करके फटाफट पहुंच गया उसके ऊपर। नेक्स्ट जो मैंने डालना है वो इस पेड़ को देना है।
और फिर ये कुछ पेयर्स हैं, उनको देना है। फिंचेस को आपने जब भी ये देना है तो उसको आपने इसको बड़ी काट लेना है। अगर आप काटेंगे नहीं तो इतना ये शरारती परिंदा है कि ये उसको अपने घोंसलों में ले जाएगा, नेस्टिंग कर लेगा। और अगर अंडे वगैरह उन्होंने दिए हुए हैं तो अंडे भी ख़राब हो जाएंगे और बच्चे वगैरह वो भी उसके नीचे दब जाएंगे। इसलिए बड़ी काट के फिर आपने फिंचेस को ये देना है। तो उम्मीद करता हूँ कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।